हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बायोकेमिस्ट्री के टॉपिक प्रोटीन को मैं यहाँ आपके सामने डिस्कस करूंगी। प्रोटीन्स क्या होते हैं? आपके पास प्रोटीन्स के अमीनो एसिड्स के नोट्स हैं। हम उस नोट्स के अकॉर्डिंगली ही पढ़ाई करेंगे, स्टार्ट करेंगे। प्रोटीन्स क्या होते हैं? लार्ज मॉलिक्यूल है, हमने नोट्स में लिख रखा है। वेरी लार्ज मॉलिक्यूल जिनका मॉलिक्यूलर वेट वेरी हाई होता है। प्रोटीन्स आर वेरी लार्ज मॉलिक्यूल्स विद अ हाई मॉलिक्यूलर वेट रेंजिंग फ्रॉम 5000 टू 25 लाख। मैंने आपके लिए एक शीट और बनाई है जिस पर मैं ये आपको अभी साथ में ये भी शेयर करूंगी। इस शीट में मैंने जो यहाँ पर लिखा है उसके साथ साथ हम इसको स्टडी करेंगे आगे कैसे। उसके बाद हम क्या पढ़ा हमने कि प्रोटीन्स क्या होते हैं? लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं और इनका मॉलिक्यूलर वेट 5000 से 25 लाख तक होता है। जब ये प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हाइड्रोलाइज्ड होते हैं तो हाइड्रोलाइज्ड होने के बाद ये अपने मोनोमर में टूटते हैं। मोनोमर यानी सिंगल यूनिट में। और वो मोनोमर यूनिट हमारी क्या कहलाती है? अमाइनो एसिड। क्या कहलाती है? अमाइनो एसिड। यही लिखा है हमने सिंपल। यानी प्रोटीन्स आपके क्या हैं? लार्ज मॉलिक्यूल्स हैं और जब वो ब्रेक होते हैं किसके थ्रू? हाइड्रोलाइसिस के थ्रू। हाइड्रोलाइसिस, आप सब हाइड्रोलाइसिस का मीनिंग जानते हैं। लाइसिस मीन्स क्या है? ब्रेक होना विद वाटर। तो वो अपने क्या देते हैं? मोनोमर्स। और मोनोमर्स क्या कहलाते हैं? अमाइनो एसिड। ठीक, तो ये तो हो गया सिंपल प्रोटीन। अब ये जो अमाइनो एसिड है, अमाइनो एसिड पे ब्रेक हो गया। अमाइनो एसिड क्या होते हैं? तो हमारी जो अप्रोक्सीमेटली 300 अमाइनो एसिड आर प्रेजेंट इन वेरियस प्लांट, एनिमल एंड अदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बट ओनली 20 अमाइनो एसिड आर यूज्ड फॉर द सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन। क्योंकि जिस तरह से ये हाइड्रोलाइज होके क्या दे रहे हैं? अमाइनो एसिड। तो जब हमें यानी प्रोटीन बनाने के लिए क्या चाहिए? अमाइनो एसिड। तो हमारे पास बहुत सारे अमाइनो एसिड हमारे हैं इन्वायरमेंट में, लेकिन हम कितने यूज करते हैं? ओनली 20 अमाइनो एसिड आर यूज फॉर द सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन। और उन 20 अमाइनो एसिड का सबसे बड़ा नेचर क्या होता है? वो जो 20 अमाइनो एसिड होते हैं उनके पास दो फंक्शनल ग्रुप होते हैं। कौन कौन से? एसिडिक ग्रुप और सेकेंड वन इज अमाइनो ग्रुप। और ये एसिडिक ग्रुप यानी एसिड ग्रुप, ये COH ग्रुप और NH2 ग्रुप एक सेम कार्बन से अटैच होता है। और ये कार्बन क्या कहलाता है? अल्फा कार्बन। क्या कहलाता है? अल्फा कार्बन। यानी अमाइनो एसिड में जिस कार्बन से COH ग्रुप और NH2 ग्रुप दोनों अटैच होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? अल्फा कार्बन बोलते हैं। ठीक है। और आप इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि इसके पास एक तो एसिडिक कंपाउंड है, सॉरी एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है और एक आपका बेसिक फंक्शनल ग्रुप है। साथ में इसके साइड में एक चेन है आर का मतलब आप सबको पता है, आर एलिफेटिक भी हो सकता है, एरोमेटिक भी हो सकता है। एरोमेटिक में भी इसका डिफरेंट नेचर हो सकता है। एलिफेटिक में भी चेन कितनी लंबी हो सकती है और सैचुरेटेड भी हो सकती है। अनसैचुरेटेड मीन्स की डबल बॉन्ड भी हो सकता है और सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है। तो ये तो हो गई इसकी कैरेक्टरिस्टिक जो हम अकॉर्डिंगली पढ़ेंगे। इसी के अकॉर्डिंग इसको क्लासिफाई किया गया है कि अमाइनो एसिड को कैसे क्लासिफाई किया गया है। आपके पास जो नोट्स है उसमें लिखा हुआ है केमिकल नेचर ऑफ द अमाइनो एसिड इन द सॉल्यूशन, कि अमाइनो एसिड का केमिकल नेचर सॉल्यूशन में क्या है, वो एसिडिक है या बेसिक है। स्ट्रक्चर ऑफ द साइड चेन, यानी जो ये साइड चेन है उसकी स्ट्रक्चर क्या है, वो एलिफेटिक है या एरोमेटिक है। थर्ड वन, अकॉर्डिंग टू द न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट, न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट की बेसिस पर अमाइनो एसिड्स क्या है। तो न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट में दो तरह से डिवाइड किया गया है, असेंशियल एंड नॉन असेंशियल। असेंशियल एंड नॉन असेंशियल। असेंशियल एंड नॉन असेंशियल, ध्यान से। और यही आपका यहां से शॉर्ट क्वेश्चन भी आता है, डिफाइन असेंशियल अमाइनो एसिड या डिफाइन नॉन असेंशियल अमाइनो एसिड। असेंशियल अमाइनो एसिड कौन से अमाइनो एसिड होते हैं? असेंशियल अमाइनो एसिड वो होते हैं जो सप्लाइड नहीं किए जाते फ्रॉम डाइट से, जो हमें डाइट के थ्रू नहीं, सॉरी हमें डाइट के थ्रू सप्लाइड फ्रॉम द डाइट, जो हमें डाइट से मिलते हैं। और नॉन असेंशियल कौन से होते हैं? जो हमारी बॉडी के अंदर सिंथेसाइज होते हैं। यानी जिन हम अपनी डाइट में कौन से लेते हैं? असेंशियल। ये हमें कहां से मिल रहे हैं? डाइट से। और ये हमें कहां से मिल रहे हैं? जो बॉडी के अंदर सिंथेसाइज हो रहे हैं, सिंथेसाइज इन बॉडी। एसेंशियल हमें कहां से मिल रहा है? डाइट से।
इसीलिए हमारे डाइट में प्रोटीन का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर डाइट के अंदर प्रोटीन होगा तो वो बॉडी के अंदर जाकर क्या होगा, हाइड्रोलाइज्ड होगा, और हाइड्रोलाइज्ड होकर जब वो ब्रेक होगा, अपने मोनोमर में टूटेगा, तो वो हमें क्या देगा, एसेंशियल अमाइनो एसिड्स। ठीक, फिर हमने क्लासिफाई किया है एसेंशियल अमाइनो एसिड को, 3 शॉर्ट फॉर्म में मैंने बनाया है, PVT, TIM, HALL, हॉल, PVT, और इनके नाम मेंशन किए हैं ये याद करने के लिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि वो 10 कौन से अमाइनो एसिड है जो कि एसेंशियल होते हैं। PVT, TIM, HALL। PVT फिनाइलएलेनीन, वेलिन, थ्रियोनिन, ट्रिप्टोफैन, आइसोल्यूसिन, मिथियोनिन, हिस्टिडीन, आर्जिनिन, लाइसिन एंड ल्यूसिन। फिर से पढ़ते हैं, पीवीटी कौन सा है, पीवीटी है आपका फिनाइलएलेनीन, ल्यूसिन, आर्जिनिन। टिम कौन सा है, ट्रिप्टोफैन, आइसोल्यूसिन, मिथियोनिन, हिस्टिडीन, आर्जिनिन, लाइसिन एंड ल्यूसिन। ये हैं आपके अमाइनो एसिड जो कौन सी कैटेगरी में आते हैं, एसेंशियल में। और एसेंशियल कैटेगरी कौन सी होती है, जो कि हमें कहां से मिलते हैं, डाइट से मिलते हैं। अब थोड़ा सा फिर से देख लेते हैं एक बार, अगर अभी किसी को ना समझ में आया हो। प्रोटीन्स क्या होते हैं, लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है, बहुत हाई होता है, 5000 से 25 लाख तक हो सकता है। दूसरा चीज, जब ये प्रोटीन हाइड्रोलाइज होते हैं यानी ब्रेक होते हैं, तो ये क्या देते हैं, मोनोमर देते हैं, और उन मोनोमर को क्या कहलाते हैं, अमाइनो एसिड्स कहलाते हैं। वो मोनोमर क्या कहलाते हैं, अमाइनो एसिड्स। अब अमाइनो एसिड्स कैसे होते हैं, तो अमाइनो एसिड क्या है, अप्रोक्सीमेटली 300 अमाइनो एसिड्स होते हैं, बट 20 अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, वो 20 अमाइनो एसिड का नेचर क्या होता है, अभी हमने बनाया भी था कि जिनके पास कौन सा कार्बन होता है, एल्फा कार्बन, एल्फा कार्बन। और एल्फा कार्बन की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, जिसके पास 2 फंक्शनल ग्रुप होते हैं, कौन कौन से, COH एंड NH2। ठीक है, और एक साइड चेन है, एक तो H है उसकी वैलेंसी पूरी करने के लिए, और साइड चेन में क्या है, R, और R डिफरेंट हो सकता है। फिर हमने पढ़ा कि जो क्लासिफाई किया गया है कई तरह से किया गया है, लेकिन इंपॉर्टेंट कौन सा, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल, जो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंगली है। और एसेंशियल कौन से होते हैं, वो अमाइनो एसिड जो हमें डाइट के थ्रू मिलते हैं।